आई गॉट अ पार्सल, तो आई एम गोइंग फॉर अ शार के पहले ही मैंने एक इंस्टेंट ऑर्डर प्लेस किया था फॉर अ हेयर ड्रायर एंड मुझे आई थिंक 500 अराउंड का पड़ा ये, एंड इंस्टेंटली मुझे ये रिसीव हो गया। इसके लिए आई एम ग्लैड कि मुझे कहीं जाना नहीं पड़ा। एंड दिस इज इन दिस ब्यूटीफुल पाउडर ब्लू कलर एंड दिस हैज 3 मोड। थर्ड मोड पे तो ये बहुत ज्यादा अच्छे से हवा फेंक रहा है। आई थिंक इसकी 2 years की वारंटी भी है, सो दैट्स गुड।